आजकल ना मुझे अपने बेबी के हिकअप बहुत ज़्यादा फ़ील होते हैं। हेलो एवरीवन, सुबह ब्रेकफास्ट में मैंने खाया था बेसन पनीर सैंडविच। जब भी मुझे बेबी के हिकअप फ़ील होते हैं ना, तो मैं प्यार से रब करती हूँ, पानी पीती हूँ, थोड़ा सा वॉक कर लेती हूँ, थोड़ा नॉर्मल हो जाता है। फिर मैंने अपने फ्रूट्स खाए और यहाँ ना मैं अपने बेबी के साथ खेल रही थी। मुझे आजकल ना अपना बेबी बम बहुत प्यारा लगता है। आज ना मुझे एग्स खाने का बिल्कुल मन नहीं था, इसलिए लंच में पुलाव खाया। फिर मैं शाम को वॉक करने के लिए चली गई और डिनर में मैंने पनीर और दाल लिया। फिर थोड़ी सी ब्राउनी खाई क्योंकि मीठा खाने का बहुत मन कर रहा था। उसके बाद थोड़ी देर मैंने एक शो देखा, फिर मैं सो गई। दैट्स इट फॉर टू डेज व्लॉग। सी इन द नेक्स्ट वन।